सो सभी गाइस वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। सो आज भाई हम एक छोटी सी गाड़ी मारने निकले हैं, मैं ऋषभ भाई, हैरी भाई। एंड इस वीडियो का टाइटल डालूंगा मैं चेजिंग द लाउडेस्ट ZX 10R। मतलब ऋषभ भाई के ZX 10R सही में लाउड है, अच्छी आवाज़ है इसकी। मतलब आप हद लाउड नहीं बोल सकते, जैसे यश भाई की 10R है जो वो हद लाउड है। वो तो इतनी लाउड है कि आपको अपनी आवाज़ नहीं आएगी अगर आप उसके पीछे चलोगे तो। इसका ये है, लाउड है मगर इतनी लाउड नहीं है जितनी उनकी बाइक है। ये जब भागेगी तो लाउड लगेगी, वैसे लाउड नहीं लगेगी। तो आज इसी को चेज़ करते हैं, इसके पीछे पीछे चलते हैं, आपको मधुर मधुर आवाज़ सुनाता है। अगर आपको इनलाइन 4 सुपर बाइक पसंद है तो आपको ये पसंद आएगी ये वीडियो। तो इस वीडियो में सिर्फ आपको ये सुनने को मिलेगा बस 4 सिलेंडर का साउंड मधुर वाला। मेरे को बड़ा अच्छा लगता है। मेरे को क्या, जो भी बाइक लवर हैं जितने भी हैं, ऐसा कोई बंदा नहीं होगा जिसको इनलाइन 4 की आवाज़ अच्छी नहीं लगती होगी। और यहाँ रुक लेते हैं थोड़ी देर। वहाँ पे मैं मिल नहीं पाया सबसे जल्दबाजी। भाई आवाज़ तो आने की, क्यों आते हो आप हमारे साथ, क्यों आते हो आप? आवाज़ तो आने की इसमें। अरे अरे भाई इसको निकालो यार, आवाज़ तो आने की। इसको रिमूव करो ग्रुप में से पहले तो। मेरा निकाल के लगा लो, मेरा एग्जॉस्ट लगवा ले आज। और उसकी मिल नहीं पाया वहाँ पे यार, ये भागा है, मेरे को तो करने ही मिली है। मतलब आप सबसे मिलेंगे। मैं इसका माइक अडेप्टर नहीं लाया यार जल्दबाजी में ना, मैं ग्लव्स भूल सब कुछ भूल गया यार जल्दबाजी में। अरे अरे भाई इसको रिमूव करो पहले तो। एंड भाई आज का लाइनअप कुछ ऐसा है। जिक्सर आवाज़ तो सुना दो एक एक करके। अब आप भी सुना दो आवाज़। अब बंद करना, बंद कर दो। आपकी बारी भाई जी, पैसे लगेंगे तो कोई नहीं, आज तो जरूर लगेंगे आपसे। स्कैनर भिजवा देना मेरे को। यश भाई की बात, यश भाई की भी सुनेंगे। अरे मत करो यार। ऐसे बस। सो भाई अभी हम आए हुए हैं फॉर्च्यून ब्रेकफास्ट करने। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेरा माइक अडेप्टर नहीं लाया था मैं आज, तो मैं मोटो ब्लॉग नहीं कर पाया। आपको हमारी बातें सुननी पड़ेगी। हाँ, एक दो भाई की जो कमेंट आ रखे थे, मैं कमेंट का जवाब दूंगा आज, जो थोड़ा गुस्सा है यश भाई से पूछने ऋषभ भाई से। अभी हम वॉशरूम में देख सकते हैं, रवि भाई है ना। आपको प्रॉपर्टी दिखाता हूँ, प्रॉपर्टी इज ब्यूटीफुल। हर तरफ शीशा, जहाँ पे शीशा मिले वहाँ पे वीडियो बनाने का। तो भाई ब्रेकफास्ट चल रहा है, अभी राउंड 2 हो गया मेरा। एंड भाई के कितने राउंड चल रहे हैं? बोल रहा है राउंड 2 नहीं है, राउंड 10 हो चुका है इसका। 10? तुम्हारा हो गया 10 तो। तीसरी ओमिनट जा रही है ये। हिमांशु भाई का कस्टमर साइज दिखा भाई सबका, ऐसे थोड़ी ना राउंड चलते हैं। वाह अभी लग रहा है यार। और हिमांशु तेरे से भी अभी है तो। हिमांशु भाई की, आज हिमांशु भाई की दो बटर
इसको 2000 रुपये तो दे दो। ब्राउन ब्रेड मिल दे दिए। अरे हाँ यार 2000 वाली। हाँ भाई हैरी भाई मुझसे 2000 रुपये मांगते थे, मैं भाई आप सबके सामने दो दे रहा हूँ। क्या 2000 रुपये कुछ? पीछे भाई आप भी सबूत हो, हैरी भाई मुझसे 2000 रुपये मांगते थे। 2000 दिए ये 2000 रुपये मैं दे रहा हूँ भाई, देखो सबके सामने, यूट्यूब की पब्लिक जनता के सामने। अब आपका मेरा हिसाब क्लियर है। लो भाई फोटो खींच लो। मैं ले नहीं था। अरे वो लो पैसे मत मांगना, जब वीडियो बनी तो फोटो खींचने की क्या जरूरत है कि नोट करते हैं। लो भाई आप रख लो, कीप द चेंज। तू रख ले जा, बोतल दे दी मेरे को रेड लेवल की। ये भाई रेड लेवल के पैसे आए। अरे भाई अरे भाई गिर के दिखाओ, गिर के गिर के क्या लग रहा है? आ जाओ भैया, आ जाओ, आ जाओ। इसने जाना शूज निकाल के जाना सर। गिर के दिखाओ। फोटो से कितने भी खिंचवाओ। नहीं क्या हुआ, तुम लोग डुबकी मारने गए थे? अच्छा अगर तुम मान लो गिर जाते तो वहाँ पे डुबकी मारने गए नहीं, प्रैंक हो जाता। प्रैंक हो जाता इनके साथ। ये हैरी भाई गए क्यों थे? गए क्यों थे अभी तो बताओ। जनता जवाब मांग रही है। सारे खड़े होते हैं यहाँ पे, जनता जवाब मांग रही है। अरे नहीं यहाँ तो खड़े होते। अरे मैं कह रहा हूँ गए क्यों थे, पर्पस तो बताओ। ये भाई वीडियो भाभी को दिखनी चाहिए। हाँ आजू बाजू 2000 years later. आपने मेरे से ज़्यादा सुपर बाइक चलाई है। सुपर बाइक का क्लच मतलब कि ना नॉर्मल बाइक के कंपेयर में टाइट क्यों होता है? मतलब इसका बहुत, मतलब मैंने बहुत बाइकों का नोटिस किया है। क्या है इसका पीछे राज? बिकॉज सुपर बाइक है। ये कोई मतलब तो ये कोई जवाब थोड़ी ना है। सुपर बाइक से क्लच होता है ना, नॉर्मल बाइक से बहुत ज़्यादा टाइट होता है। नहीं होता है, बहुत टाइट होता है। मेरी वाली बाइक का बिल्कुल सॉफ्ट आपका ही मैंने देखा है, सॉफ्ट है। बहुत टाइट है। मेरी बाइक का देखो बिल्कुल टाइट करनी है। चिटकी उंगली से दबा लोगे। तो अभी इनका भी देखना सुपर बाइक उनका भी टाइट है। नहीं मैंने नहीं ये चीज़ नोटिस कर लिया है।